दोस्तों नमस्कार, एसवी इलेक्ट्रिक एंड टेक्निकल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल पे आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कर लें। पुराने हो तो बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम आपको सिखाएंगे ये एलजी वॉशिंग मशीन का जो है गियर बॉक्स चेंज करना। गियर बॉक्स क्यों चेंज किया जाता है, कैसे चेंज किया जाता है, ये सब हम जानेंगे। आपका समय ज़्यादा न लेते हुए हम वीडियो शुरू करते हैं। गियर बॉक्स क्यों चेंज किया जाता है, इस स्थिति में चेंज किया जाता है कि मोटर अब खोल लेते हैं, दिखाते हैं आपको। जब ये मोटर सही चल रही हो, सब कुछ चल रहा हो और ये घूम नहीं रही हो, यानी गियर बक्से के गियर कट गए हों खाँचे, तब ये चेंज किया जाता है। या फिर खड़खड़ की आवाज़ आ रही हो, गरगर की आवाज़ आ रही हो, आगे पीछे करने में, उल्टा सीधा चलने में दो प्रकार से चलती है, एक बार सीधा एक बार उल्टा, उसमें आवाज़ आ रही हो तो हम गियर बॉक्स चेंज करते हैं। अब इसको हम क्यों चेंज करते हैं ये मैंने आपको बता दिया है। 3 कारण से होते हैं। नंबर 1, आपकी पुली के जो है गियर बॉक्स काम नहीं कर रहा होता है, तब ये घूमता नहीं है और आपका मोटर सही चलता है, तब चेंज किया जाता है। या खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रही हो तो चेंज किया जाता है। अब आपको हम खोलना सिखाते हैं। खोलने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। इसमें आप चलते हैं और ये देखिए इसमें ये लगा हुआ है, इसको आराम से जो है पेचकस से लॉक सिस्टम होता है, यहाँ छोटा सा पेचकस लगाएंगे और इसको खोल लेंगे। इस तरीके से खोल लेते हैं। उसके बाद ये देखिए खोल लेते हैं, लॉक सिस्टम होता है, इनको खोल लिया। उसके बाद एक बड़े पेचकस से हम इसको जो है, ये पेच यहाँ बीचों बीच में पेच लगा हुआ है, ये देख रहे हैं आप, इसको खोल लेते हैं। खोल लेंगे, ये खुल गया और खुलने के बाद इसको हम ऐसे बाहर निकाल लेते हैं, निकल आता है। और इसमें ये भी देखते हैं गंदगी है, ये देखिए गंदा है, बल्कि फिर भी ये साफ़ है। रख देते हैं इसको अलग और ये गंदगी सब साफ़ कर देते हैं। इस तरीके से आप अपनी वॉशिंग मशीन की सर्विस भी कर सकते हैं खोल करके। अगर कोई भी दिक्कत नहीं है तो आप खोल करके इसकी सर्विस कर सकते हैं। अब आपको हम गियर बॉक्स खोलना बताते हैं। गियर बॉक्स कैसे खुलता है, साइड में यहाँ और यहाँ पेच लगे होते हैं दोनों साइड में, और हम खोलते हैं इसको। अब पीछे चलते हैं, पीछे चल के खोलते हैं। 1 मिनट उसको घुमाई लें। शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम जो है इस पाइप को बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद ये ढक्कन को खोल लेते हैं, इसको खोल के अलग कर देते हैं। अब हम बेल्ट को उतार लेते हैं। बेल्ट को आसानी से उतार लेते हैं, घुमाते चले जाएंगे, ये उतर जाती है। इस तरीके से ये बेल्ट उतर जाती है और ये बेल्ट आपकी अलग हो जाती है। कभी कभी बेल्ट भी टूट जाती है, ढीली होती है, तब भी चलने में दिक्कत आती है, तो आप ये भी देख सकते हैं। अब इस साइड के पेच यहाँ एक यहाँ लगा है, एक यहाँ लगा है, और इस तरीके से लगे हैं। इनको खोल लेते हैं। खोलने के बाद और 10 नंबर टामी का प्रयोग करते हैं। ये कपड़े सुखाने वाली मोटर का नट बोल्ट खोल लेते हैं। पहले ये लगा हुआ है, इसको खोल लेंगे। इस तरीके से खोल लिया और इन पेचों को बाहर निकाल दिया, तो यहाँ से हिस्सा 2 पार्ट में बट जाता है। इस तरीके से खुल जाता है ये। पहले तो ये तार हम अलग कर देते हैं। ये ध्यान देना होता है कि तार न टूटें। तार थोड़ा ढीला कर देंगे, हम कनेक्शन को खोलेंगे नहीं, क्योंकि हम तो खोल के सही कर लेंगे, लेकिन आप लोग खोलेंगे तो दिक्कत आ जाती है नए आदमी को। अब ये अलग हो जाता है इस तरीके से, और इसको हम लेटा देते हैं, बंद कर देते हैं। दोस्तों इसमें देखिए 1 2 3 4 5 6 पेच लगे होते हैं। बीच में छोटे छोटे भी पेच लगे हुए हैं, इनको नहीं खोलेंगे। जो बड़े वाले पेच हैं इनको खोल लेते हैं। कुछ इस तरीके से खोल लेंगे और खोलने के बाद फटाफट खोल लेते हैं। इस तरीके से हम 6 पेच खोल लेते हैं। 6 पेच खोलने के बाद हमारा गियर बक्सा ये देखिए अलग हो जाता है। ये ऑयल सील लगी होती है इस तरीके से, इसको भी साथ में बदलना ज़रूरी होता है। और
चाहो तो इसको खोल के रिपेयर कर सकते हैं। ये छोटे वाले पेच खोल करके रिपेयर भी कर सकते हैं, लेकिन हम रिपेयर करना नहीं, बदलना सिखा रहे हैं अभी। तो रिपेयर करना आपको चाहिए तो कमेंट में बताएंगे, तो अगली वीडियो में हम आपको रिपेयर करना बता देंगे। ये देखिए बेल्ट ऐसे चढ़ती है और ये बेल्ट हम चढ़ा देते हैं। और ये तार यहाँ पे बंधे हुए थे, ये तार को बांध देते हैं फटाफट। उसके बाद ये ढक्कन को लगा देते हैं। अब चलते हैं ऊपर बाहर की तरफ। सेम इसी प्रकार से ये देखिए, इसमें एक वाशर लगा हुआ, तो वाशर भी लगा देते हैं। और एक कटोरी लगी होती है इसलिए कि पानी न जाए। और हम ये सफाई कर दिए हैं और इसको फिर से रख देते हैं। सेम उसी तरीके से ये रख दिया और पेचकस से टाइट कर देते हैं। इसमें ज़्यादा कोई औजार की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ एक प्लास पेचकस और एक छोटा पेचकस चाहिए, 10 नंबर टानी चाहिए और इसको हम टाइट कर देते हैं। इस तरीके से आप खोल के सफाई भी कर सकते हैं अपने घरों की। और इस ढक्कन को सेम उसी प्रकार से लगा देते हैं। इसमें लगाते समय ये देखना है, ये निशान बना हुआ है और ये निशान का घाट ये बना हुआ है, इसकी सीध में रखना है, जिससे कि यानी लाक जहाँ के तहाँ ये फंस के लाक। अब आपको चला के दिखाते हैं। ये देखिए, अब ये चलने लगी, कोई आवाज़ नहीं है। एक बार उल्टा चलेगी, एक बार सीधा चलेगी। अगर आगे कोई जानकारी चाहिए, किसी प्रकार का क्वेश्चन चाहिए, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो, धन्यवाद।